آپ نے اکثر شہر میں کھلے میدانوں میں گاؤں میں گھر کی چھتوں پر بچوں کو رنگ برنگی پتنگیں اڑاتے ہوئے تو دیکھا ہی ہوگا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح پتنگیں آسمان میں ڈوری کے ساتھ بندھی ہوئی ایک دوسرے کو کاٹتی ہوئی آسمان کی اور آگے بڑھتی رہتی ہیں۔ آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ ان پتنگوں کو ان کے ہوا کی دشا میں اکثر ادھر سے ادھر بھولتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ان پتنگوں کے کھلے آسمان یا نیلے آسمان میں اڑنے کا ہماری ارتھ ویوستھا سے بھی کیا کوئی سروکار ہو سکتا ہے، یا ہمارے جو آرتھک سمیچا نوینتم آرتھک سمیچا 1819 سے اس کا کیا سمبندھ ہے۔ اب ہم بات پر آتے ہیں۔ بات دراصل میں ایک ایسی ارتھ ویوستھا کی جا رہی ہے جو کہ 5 ٹریلین اکانومی 5 ٹریلین یا 5 لاکھ کروڑ امریکی ڈالر کی ارتھ ویوستھا، جس کو کہ ہمارے بجٹ اور ہمارے آرتھک سمیچا میں 2024-25 کے بیچ میں ایک ٹارگیٹ رکھا گیا ہے کہ 2024-25 تک بھارت کی جو ارتھ ویوستھا ہے وہ 5 لاکھ کروڑ امریکی ڈالر کی ہو جائے گی۔ 5 لاکھ امریکی کروڑ ڈالر کی ارتھ ویوستھا اور بلو اسکائی اکانومی کے بیچ میں کیا سمبندھ ہے؟ آپ دیکھیں کہ اس پتنگ کو آسمان میں ادھر سے ادھر ہوا بار بار ایک استھان سے دوسرے استھان تک لے جاتی ہے۔ ہم بات کریں گے کہ وکاس کا کون سا ماڈل اس ارتھ ویوستھا کو 5 ٹریلین اکانومی کی اور لے جائے گا۔ کیا وکاس کا ماڈل پنچورسی یوجنا ہو سکتی ہے؟ اس کا جواب نہ ہے، کیونکہ پنچورسی یوجنائیں ایک ستت استھر ماڈل پر کام کرتی ہیں، جبکہ ارتھ ویوستھا جس پرستھتیوں کا سامنا کر رہی ہے وہ پتنگ کی طرح ہوا اس کو اسی گتی سے بار بار ہلا ڈلا رہی ہے۔ اتہ وکاس کے جو ماڈل اپنائے جائیں اس میں ہم دیکھیں کہ ہمارے پاس 4، ایک ہے سیونگ، دوسرا ہے انویسٹمنٹ، تیسرا ہے ایکسپورٹ، چوتھا ہے امپلائمنٹ۔ یعنی جب ہم سیونگ کریں گے تو ہمیں انویسٹمنٹس ملے گا، تو جو انویسٹمنٹس ہے وہ خاص طور سے ہم کو اس کو اپنے پرائیویٹ انویسٹرز کے لیے ایکسپورٹ یا پروڈکٹیویٹی بڑھانے میں لگانا ہوگا، اور جب ہم ایکسپورٹ بڑھا لیں گے تو ہمیں امپلائمنٹ بڑھانے میں مدد ملے گی۔ اس پرکار سے جو بلو اسکائی اکانومی کا جو ٹرم آرتھک سمیچا 1819 میں شامل کیا گیا ہے، اس میں یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ یہ جو 4 پلرس ہیں، بچت، ونیوگ، نریات اور امپلائمنٹ، اور اس کو جو سپورٹ کر رہا ہے وہ کر رہی ہے ہماری ڈیموگرافک ڈویڈینڈز۔ اس کا آشا یہ ہے کہ بھارتی ارتھ ویوستھا سوبھاگیہ سے ایک ایسی استھتی سے گزر رہی ہے جہاں پر بھارت کو ڈیموگرافک ڈویڈینڈز حاصل ہے، ارتھات بھارت کی جن سنکھیا کا ادھکانش بھاگ ایک ایسے استر پر پہنچ گیا ہے کہ جو کہ پروڈکٹیو ہے۔ اب ایسی استھتی میں ہمارے پاس جو وکاس کا ماڈل ہے وہ کیا ہونا چاہیے، ہمیں انویسٹمنٹس بڑھانے کے بارے میں ضرور سوچنا پڑے گا۔ ہمارے سامنے چائنا کی ارتھ ویوستھا کے بہت سکاراتمک پریڑام دیکھنے کو ملتے ہیں، جہاں پرائیویٹ انویسٹمنٹس کے بڑھنے سے چائنا نے بہت کم سمے میں آرتھک سمردھی میں تیزی حاصل کی ہے۔ بات دراصل میں ایک 5 ٹریلین اکانومی کی ہو رہی ہے، اور ایسی استھتی میں ہم کو ایک پازیٹیو سرکلر جو کہ بچت سے شروع ہو کر روزگار کی بڑھوتری پر سماپت ہوتا ہے، ایک ایسے پازیٹیو سرکولر کی ضرورت ہے جو کہ ان ارتھ ویوستھا کی، اور اس طریقے سے ہم دیکھیں کہ ہمیں ایک پازیٹیو سرکولر اسٹارٹ کرنا پڑے گا جو ڈیمانڈ کے اسٹارٹ ہونے سے ایکسپورٹ بڑھائے گا، ایکسپورٹ کے بڑھنے سے امپلائمنٹ بڑھے گا، اور جو لاسٹ میں ہم کو اکنامک ڈیولپمنٹ کی اور لے جائے گا۔ آپ سلائیڈ میں
एक एक्सपोर्ट सेविंग और इन्वेस्टमेंट्स के स्ट्रॉन्ग इंटरलिंकिंग लिंकेज को भी बेहतर तरीके से देख सकते हैं। यानी जो आर्थिक समीक्षा 18-19 प्रस्तुत करते हुए भारत सरकार के चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र श्री के बी सुब्रमण्यम ने इन्वेस्टमेंट्स पर विशेष रूप से फोकस किया, यानी अर्थव्यवस्था को, भारत की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट्स की ज़्यादा पैमाने पर ज़रूरत पड़ेगी। आर्थिक समीक्षा वास्तव में सरकार का नीति निर्धारण का एक ऐसा दस्तावेज है जिसको कि आप आने वाले वर्षों में कौन सी नीतियां भारत में अपनाई जानी है, भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अनुकूल होंगी, उन सब का एक विस्तृत वर्णन रहता है। बहुत सी नीतियां जिनको आगे आप कारगर होते हुए देखते हैं, बहुत सी ऐसी नीतियां हैं जिनको उनकी कमियों की वजह से छोड़ दिया जाता है। और आप जब आर्थिक समीक्षा का अध्ययन करते हैं तो ये पॉलिसीज़ के मिरर के रूप में इस्तेमाल में होता है। इस लिहाज से आप देखें तो आर्थिक समीक्षा का जो एक और चैप्टर है व्यवहारिक अर्थशास्त्र बिहेवियर इकोनॉमिक खासा इम्पॉर्टेंट है। आप कल्पना कीजिए कि आप रोबोट हो जाएं, जैसे कि जिसको जो कमांड दिए गए हैं वो उन्हीं कमांडों को उनका अनुसरण सीधे सीधे करता है। पर क्या मानव एक रिमोट हो सकता है जो सारी कोई भी परिस्थिति हो उसमें एक ही तरीके से रिएक्शन करेगा? आप उदाहरण ले सकते हैं कि जब आप सुबह उठने के लिए, खास तौर से परीक्षाओं के दौरान, आप उठने के लिए अपनी घड़ी में एक अलार्म सेट करते हो, और उस घड़ी में अलार्म सेट करने पे कई बार ऐसा होता है कि आप उस अलार्म को बंद करके और फिर से सो जाते हैं। ये व्यवहारिक अर्थशास्त्र का एक बेहतर उदाहरण है कि मानव वास्तव में एक रोबोट की तरह काम नहीं कर सकता। व्यवहारिक अर्थशास्त्र को नीति निर्माण में प्रयोग में लाने की प्रक्रिया को नजिंग कहते हैं। भारत में हाल के वर्षों में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, सेल्फी विद द डॉटर, इन दोनों ही नीतियों, इन दोनों ही स्कीम्स को लाने के लिए आपने व्यवहारिक अर्थशास्त्र का उदाहरण लिया, और आपने देखा कि भारत के काफ़ी सारे स्टेट्स, विशेष तौर पर हरियाणा में डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर जो था, सेक्स रेशियो, वो महिलाओं का स्तर रूप से सुधर रहा है। लोकतंत्र में अक्सर ऐसा देखा जाता है कि ऐसे परिणाम जो जनता को अफर्मेटिव अपील करते हैं ज़्यादा कारगर होते हैं, बजाय इसके कि जो निगेटिव है जिसमें किसी कार्य की मनाही की गई हो। अफर्मेटिव का ही एक और उदाहरण आप ले सकते हैं, स्वच्छ भारत मिशन। आपने देखा कि स्वच्छ भारत मिशन को एक ऐसे व्यक्ति जो कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन से जुड़े हुए सबसे बड़े राष्ट्रपिता रहे महात्मा गांधी के जन्मतिथि के साथ स्टार्ट किया गया, और उसमें जो सत्याग्रही थे, जो गांधी जी के साथ जिन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई लड़ी, उसी के तर्ज पर स्वच्छाग्रहियों का गठन किया गया। और इसकी आप उच्चतम, इस व्यवहारिक अर्थशास्त्र की एकदम उच्चतम रूपरेखा आप देख सकते हैं कि कुंभ मेले 2019 में प्रयागराज में प्रधानमंत्री ने स्वयं उन स्वच्छाग्रहियों के चरणों को धुलकर ये साबित किया कि व्यवहारिक अर्थशास्त्र में, भारत जैसी बड़ी अर्थव्यवस्था में, हम ऐसी नीतियों को लागू करने के लिए ऐसे कारकों को ले सकते हैं जो कि सेल्फ मोटिवेटेड हों। और आपने देखा है कि भारत में काफ़ी हद तक इस दिशा में प्रयास किए गए, स्वच्छ भारत मिशन हो, ओपन डेफिकेशन सिस्टम हो, इसी, ये सारे व्यवहारिक अर्थशास्त्र के पॉजिटिव एस्पेक्ट से जुड़े हुए उदाहरण हैं। व्यवहारिक अर्थशास्त्र को ही अगर आप थोड़ा सा और आगे भी ले जाएंगे तो उससे आपको कई सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन देखने को मिलेंगे। ये प्रयोग भारत की अर्थव्यवस्था में टैक्स कंप्लायंस को बढ़ाने और टैक्स के इविजन को कम करने से भी जुड़े हुए हो सकते हैं। जैसा कि इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि भारत को एक स्वस्थ और एक सुंदर भारत बनाने में, चाहे वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम हो या स्वच्छ भारत मिशन हो, इन दोनों में ही व्यवहारिक अर्थशास्त्र ने काफ़ी प्रगति हासिल की है।
हम अक्सर अपने घरों में उसकी शोभा बढ़ाने के लिए घरों में छोटे छोटे गमलों में कुछ पौधे लगाते हैं और उन पौधों को नियमित समय पर पानी की और उसकी मिट्टी के परिवर्तन की और खाद की आवश्यकता पड़ती है। इनकी अनदेखी करने पर वो पौधे पूरी तरीके से सूख कर बर्बाद हो जाते हैं। वहीं हमारे गांव में आम के बगीचे में लगा हुआ बड़ा पेड़ जिसको पानी की आवश्यकता नहीं होती, वह अपने लिए इसकी व्यवस्था स्वयं कर लेता है और एक निश्चित समय पर आने पर फल देता है। क्या कारण है? भारत की जब आर्थिक नीतियों में MSME सेक्टर की बात की जाती है तो स्मॉल मीडियम एंड इंटरप्राइजेस सेक्टर से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, जिसमें हम तीन चीज़ें ले सकते हैं कि नंबर ऑफ फर्म्स क्या हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं और नेट वैल्यू एडिशन क्या है। आप देख सकते हैं कि स्लाइड में देखा गया है कि ऐसे सेक्टर्स जहां पर 100 से कम एम्प्लॉय काम करते हैं, ऐसे जो यूनिट्स हैं उनकी जो संख्या है वो 85% है, जबकि जॉब क्रिएशन में जो उनका कंट्रीब्यूशन है वो महज 15% है। वहीं दूसरी ओर ऐसी यूनिट्स जहां पर 100 से ज्यादा एम्प्लॉय काम करते हैं वहां पर 75% जॉब क्रिएशन होता है। हमें इन दोनों के बीच में एक लिंकेज बनाना होगा, एक कॉम्प्लीमेंट बनाना होगा और इसके लिए हमें MSME सेक्टर्स के लिए इन्वेस्टमेंट की आवश्यकता होगी और इस इन्वेस्टमेंट्स के लिए हमें इनके लिए अलग पॉलिसीज बनानी पड़ेंगी, नीतियों में परिवर्तन करना पड़ेगा। जो नॉन बैंक फाइनेंशियल कंपनीज हैं उनको इनके सेक्टर्स के लिए इन्वेस्टमेंट्स के लिए जोड़ना पड़ेगा और श्रम कानून में बदलाव भी करना होगा। आप इस स्लाइड में प्रदर्शित वक्तव्य और मंतव्य को बखूबी समझ रहे होंगे, जिसमें कि एक बीमारी की वजह से बच्चों की मौत को राजनीतिक संकट के रूप में दिखाया गया है। हालत यह है कि जब हम एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल की तुलना कुछ इस तरीके से करें कि जिस तरीके से आप जब चाहें मनपसंद भोजन घर बैठे आप ऑर्डर देकर प्राप्त कर सकते हैं, आप गूगल जैसे ड्राइव पर जाकर आप मनपसंद होटल की लिस्ट खोज लेते हैं, उसमें मनपसंद व्यंजन तय करके उसको ऑर्डर कर देते हैं, कुछ समय बाद भोजन आपके पास आपकी थाली में सुरक्षित पहुंच जाता है। कल्पना कीजिए कि क्या यही स्थिति हमारे लिए उस समय है जब हम किसी मेडिकल इमरजेंसी में फंसे हों। क्या हमारे पास ये सुविधाएं हैं कि हम नंबर्स को सर्च कर सकें और डॉक्टर से तत्काल संपर्क कर सकें और वो डॉक्टर्स की फैसिलिटी हमारे पास उपलब्ध हो? यानी कि जो हमारे पास भोजन की उपलब्धता खासतौर से फास्ट फूड के संबंध में है वही हमें स्वास्थ्य सुविधाओं में नहीं उपलब्ध है, इसका क्या कारण है? एक दूसरे उदाहरण को हम सोच सकते हैं कि मान लीजिए कि एक किसान है, किसान की भूमि के आंकड़े सरकार के पास मृदा स्वास्थ्य कार्ड के रूप में उपलब्ध हैं, जिसमें उसके पास भूमि की मात्रा, भूमि की उपजाऊ की गुणवत्ता जैसे आंकड़े दर्ज हैं। सपोज कीजिए कि किसान किसी समय ऋण की आवश्यकता पड़ती है तो उसको अलग से कोई भी प्रक्रिया दोहराने की आवश्यकता के बजाय उन आंकड़ों से ही उसको बैंक को ये इन्फॉर्मेशन चली जाए कि उसको ऋण की इतनी आवश्यकता है, उसको इतनी मात्रा में ऋण दिया जा सकता है। दूसरे किसान अपनी फसल के बारे में ये निर्णय ले सके कि बाजार में क्या भाव होंगे और वह अपनी फसल को किस मंडी में ले जाके बेच सकता है। कुल मिलाकर जो जानकारी का जो आधार है वो डेटा के बेसिस पे तय हो रहा है, यानी कि हर व्यक्ति के पास एक निश्चित मात्रा में डेटा उपलब्ध कराया जाए और उस डेटा का वह व्यक्ति निश्चित समय पर लाभ ले सके। उसके लिए हमें आवश्यकता होगी कि जो डाटा आपको उपलब्ध कराया जा रहा है उसकी सुरक्षा की भी गारंटी और उसकी गोपनीयता की भी गारंटी होनी चाहिए। इस आर्थिक समीक्षा में डाटा को लेकर स्पष्ट सुझाव यह दिया गया है कि आने वाले समय में
डाटा को क्यों न एक सार्वजनिक संपत्ति के रूप में विकसित किया जाए, क्योंकि डाटा ही बेसिकली जानकारी उपलब्ध कराता है। डाटा को हम ऑफ द पीपुल, फॉर द पीपुल एंड बाय द पीपुल के रूप में विकसित कर सकते हैं। भारत एक बड़ी जनसंख्या वाला देश है। भारत की जनसंख्या विश्व में दूसरे नंबर पर आती है, इससे आप भली भांति परिचित हैं। लेकिन जब आप एक परीक्षार्थी के रूप में कोई परीक्षा देने जाते हैं तो आप अक्सर पाते हैं कि उसकी जो मेरिट है यानी जो कट ऑफ है वो काफ़ी हाई जा रही है। आपके सामने एक बहुत बेहतर उदाहरण है कि दिल्ली विश्वविद्यालय में या CBSE के इम्तहानों में बच्चों ने जो अधिकतम मार्क्स लगभग 99% तक मार्क्स अर्जित किए हैं। तो क्या आने वाले समय में जनसंख्या अगर इसी तरीके से बढ़ती रही तो क्या आने वाले समय में यह संभव होगा कि आपको 100/100 मार्क्स लाने पड़ेंगे तभी आपको एडमिशन मिल पाएगा? इस संबंध में भारत की स्थिति अब ट्रांजिशन फेज में आने वाली है। 2041 तक जनसंख्या वृद्धि के संबंध में जो आंकड़े का अनुमान लगाया गया है उसमें यह पाया गया है कि भारत में इस समय 0 से 19 वर्ष तक की आयु के आंकड़े अब अपनी अधिकतम स्थिति को प्राप्त कर चुके हैं। यानी आने वाले समय में जनसंख्या बढ़ने की बजाय अब ऐसा होगा कि जो वृद्ध जनसंख्या है उसकी उसके नंबर्स बढ़ने वाले हैं। डेमोग्राफिक डिविडेंड्स के लिहाज से अगर आप देखें तो भारत ट्रांजिशन फेज में आने अगले 2 दशकों में पहुंच जाएगा। भारत को अब आप देखेंगे कि जो नए स्कूल्स बन रहे हैं उनमें आपको कमी देखने को मिलेगी, क्योंकि अब लोगों का जो गर्भधारण का स्तर है वो अब कम हो गया है। लिहाजा भारत की तुलना जर्मनी और कई अन्य यूरोपीय देशों से ये समतर की जाने वाली है। इस संबंध में आप ये भी देखें कि आने वाले समय में सीनियर सिटीजन्स के लिए भारत को एक अलग से नीति भी बनानी पड़ेगी। आप अक्सर समाचार पत्रों में इधर बीच देख रहे होंगे कि रिटायरमेंट की एजेस को बढ़ाया जाने की संभावना है। उसके पीछे भारत की जो डेमोग्राफिक ट्रांजिशंस की स्थिति है उसी को लिया जा सकता है। कोई तकनीक कितनी विकसित है और कितनी व्यवहारिक है इसका अनुमान इससे लगाया जा सकता है, और दूसरा उस तकनीक को लोग और इस्तेमाल करने के लिए तब आगे आते हैं जब वह तकनीक बहुत व्यवहारिक रूप से लागू की जाती है। आप उदाहरण के रूप में देख सकते हैं कि मनरेगा, जो भारतीय अर्थव्यवस्था का एक सबसे बड़ा व्यापक इनकम जनरेटेड प्रोग्राम है, जब आप इसमें आधार से लिंक पेमेंट सिस्टम इनेबल करते हैं यानी आप पेमेंट सिस्टम में तमाम सारे इंटरमीडियरीज या बिचौलियों को हटा देते हैं और खाता सीधे लाभार्थी के खाते में जाता है, तो आप देखते हैं कि मनरेगा के जो स्ट्रक्चर है या मनरेगा का जो लाभार्थी है उसको काफ़ी फायदा होता है। आप एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं कि आपके लाभार्थी के पास एक जनधन, आधार और मोबाइल, ये तीन जो है वो जिसको कहते हैं जो तीन त्रिकुटी है, जो तीन चीज़ों की जो ट्रिनिटी है, जनधन, आधार, मोबाइल, इन तीनों से जब आप उस व्यक्ति को जोड़ देते हैं तो जनधन उसे बैंक में अकाउंट मुहैया करा देता है, आधार उसको एक यूनिक आईडी दे देता है और मोबाइल उसको फीडबैक से जोड़ देता है कि उसके अकाउंट में पैसे आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि आधार लिंक पेमेंट सिस्टम से भारत में कई सारी जो स्कीम्स चल रही हैं उनको लाभार्थी तक सीधे जोड़ने में हाल के वर्षों में काफ़ी बदलाव आए हुए हैं। और जो फ्लैक्सिप प्रोग्राम है जैसे ओपन डेफिकेशन है, LPG है, उज्ज्वला स्कीम्स है, इन सब को भी आधार लिंक पेमेंट सिस्टम से ही जोड़ दिया गया है। आर्थिक समीक्षा 18-19 के प्राकथन में स्पष्ट रूप से सर आइजक न्यूटन के उस कथन का उल्लेख किया गया है कि अगर आप दूसरों की तरफ नहीं देखते तो इसका अर्थ यह है कि आप जमीन की ओर देखने के बजाय आसमान की ओर देखते हैं। अर्थात इसका आशय यह है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में आपको ऐसी स्कीम्स को बेहतर तरीके से लाने के लिए इन्वेस्टमेंट्स की बहुत आवश्यकता है, और जब बात इन्वेस्टमेंट की आती है
तो इससे जुड़े हुए दूसरे वेरिएबल सेविंग की भी की जाती है। और सेविंग और इन्वेस्टमेंट्स दो अलग अलग वर्गों को एक दूसरे के साथ जोड़ देता है। अर्थात अर्थव्यवस्था में हमको अगर एक तरफ बचत करने वाले लोग हैं और एक तरफ निवेश करने वाले लोग हैं, इन दोनों के ही हितों को आपको एक दूसरे के साथ जोड़ना है, जिसमें वेरिएबल्स जो हैं और भी भूमिका अदा करते हैं, जैसे इन्फ्लेशन है यानी कीमतों में बढ़ोतरी से बचत करने वाले लोग और विनियोग करने वाले दोनों के ही निर्णय प्रभावित होते हैं। इससे विनिमय दर में परिवर्तन आता है, विनिमय दर से भी निवेश करने वाले लोग और बचत करने वाले लोगों के निर्णय प्रभावित होते हैं, स्टॉक मार्केट प्रभावित होता है, रेपो रेट जिसको आप कह सकते हैं उधारी की दर, किस आधार पर ऋण दिया जाए और किस आधार पर ऋण लिया जाए, भारत के उसी से एक्सपोर्ट जो प्रमोशन यूनिट्स हैं उन पर भी प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब देश के अंदर ब्याज की दरें परिवर्तन आती हैं तो उनके एक्सपोर्ट जो हैं वो पहले जैसे नहीं रह जाते, यानी उनके एक्सपोर्ट की जो एक्सचेंज रेट है उस पर भी प्रभाव देखने को मिलता है। कुल मिलाकर अगर आप देखें कि जो आर्थिक समीक्षा 18-19 जिसमें इस बात की बहुत ज़बरदस्त वकालत की गई कि भारत को एक बड़ी अर्थव्यवस्था बनाना है यानी 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाना है, तो हमें एक कोई स्टैटिक मॉडल नहीं लेना पड़ेगा, हमें इस मॉडल एक ऐसे मॉडल की आवश्यकता होगी जो फ्रीक्वेंटली चेंज हो रहा होगा, और इसका की वर्ड इन्वेस्टमेंट होगा। इन्वेस्टमेंट्स में भी खास तौर से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स के रूप में हमें इस पर ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि चाइना ने प्राइवेट इन्वेस्टमेंट से कम समय में अधिक आर्थिक समृद्धि हासिल की। हमें अपने NRIs के पास से जो रिमिटेंसेस आ रहे हैं उन पर भी ध्यान देना होगा, हमें पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स की तरफ भी आस लगाए होकर देखना पड़ेगा, हमें अपने मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट्स को भी आगे बढ़ाना होगा। इस तरीके से ये आर्थिक समीक्षा का एक संकलन हम लोगों ने देखा। अब हम अगले लेक्चर्स में बजट 1920 पर बात करेंगे।